हाय, हम बात कर लेते हैं ऐसे फूड्स की जिसको खा के आपको नींद बहुत अच्छी आनी शुरू हो जाती है। कुछ दिन खाना शुरू कीजिए और देखिए आपको कितनी अच्छी नींद आएगी। ऐसे फूड जिसमें कि मेलाटोनिन होता है, जैसे फ्रूट्स की बात करते हैं, चेरीज़, बनाना, ग्रेप, पाइनएप्पल और स्ट्रॉबेरीज़। नट्स एंड सीड्स की अगर हम बात करते हैं तो वॉलनट्स, आलमंड्स, पम्पकिन सीड्स, सनफ्लावर एंड चिया सीड्स भी बड़ी इंपॉर्टेंट हैं। वेजिटेबल्स की बात करते हैं, बेल पेपर्स, कुकुम्बर्स, टमाटोज, कैरेट्स और एस्पैरागस आप ले सकते हैं। क्या चीज़ें अवॉइड करनी है? कॉफ़ी, स्क्रीन टाइम थोड़ा सा अवॉइड कीजिए, आधा घंटा पहले ही छोड़ दीजिए सोने से पहले। हैवी मील्स अवॉइड कीजिए और बहुत सारा पानी पीना बंद कीजिए सोने से पहले। थैंक यू।